Okay, today we'll start with structural isomer, and structural isomer are also called as a constitutional isomer. Structural isomer are also called as a constitutional isomer. Now, what is structural isomer? Structural isomer possess different linkages among their constituent atom, correct? What is structural isomer? Structural isomer possess different linkages. Structural isomer possess different linkages among their constituent atom. यहाँ पे linkage different रहेंगे. Linkage different रहेंगे, and in that they are classified as first one is linkage isomer. The first one is linkage isomer. Now, what is linkage isomer? These linkage isomer. Now, what is linkage isomer? These are the isomers are formed. These are the isomers are formed when the ligand has two different donor atoms. These are the isomers are formed when ligand has two different donor atoms. Now, two different donor atom means which one? See, that means it coordinates to the metal via different donor atom. It coordinates to the metal via different donor atom. An example they are given is which one? The nitride ion. Nitride ion is what? NO2 minus having two donor atom. Nitride ion NO2 minus having two donor atom shows isomer as follows. Now write down the example. First example, CO NH3 5 NO2 2 plus and CO NH3 5 ONO 2 plus. CO NH3 5 NO2 2 plus CO NH3 5. Now see here, यहाँ पे कैसे होगा? Cobalt will join by which bond? NO2. NO2 will donate electron to cobalt. So donor atom is nitrogen. Here donor atom is nitrogen. Donor atom is nitrogen. And here cobalt ONO and here O donor atom is oxygen. Donor atom is oxygen. See here,
नाइट्राइट नाइट्राइट आयन इज व्हाट NO2 माइनस, तो यहाँ हमारे यहाँ पे NO2 ग्रुप है, बट यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कौन डोनेट करेगा कोबाल्ट को, नाइट्रोजन डोनेट करेगा, और यहाँ पे भी NO2 ग्रुप है लेकिन इलेक्ट्रॉन कौन डोनेट करेगा ऑक्सीजन डोनेट करेगा. सो व्हाट इज हियर हैविंग द आइसोमर्स आर फॉर्म व्हेन द लिगैंड हैज टू डोनर डिफरेंट एटम, लिगैंड हैज टू डिफरेंट डोनर एटम, मतलब लिगैंड सेम ही, लिगैंड कौन सा दोनों जगह हमें दिखाई दे रहा है NO2 माइनस, यहाँ पे भी NO2 है यहाँ पे भी NO2 ही है, देखो NO2 NO2 लिगैंड दोनों जगह सेम है लेकिन यहाँ पे कोबाल्ट को इलेक्ट्रॉन कौन डोनेट करेगा नाइट्रोजन, और यहाँ पे कोबाल्ट CO इज व्हाट कोबाल्ट तो यहाँ पे कोबाल्ट को इलेक्ट्रॉन कौन दे रहा है नाइट्रोजन दे रहा है, और यहाँ पे कोबाल्ट को इलेक्ट्रॉन कौन दे रहा है ऑक्सीजन दे रहा है, इसलिए उसे क्या बोलते हैं लिंकेज आइसोमर, मतलब लिंकेज आइसोमर में क्या हो रहा है कि डोनर एटम इज डिफरेंट, मतलब डोनर ग्रुप इज सेम NO2 डोनर ग्रुप इज सेम बट डोनर एटम इज डिफरेंट, डोनर ग्रुप इज सेम बट डोनर एटम इज डिफरेंट. मतलब कोबाल्ट को अमोनिया इलेक्ट्रॉन देगा अमोनिया के साथ NO2 भी इलेक्ट्रॉन देगा, लेकिन NO2 में कौन इलेक्ट्रॉन देगा N देगा, और यहाँ पे कोबाल्ट को इलेक्ट्रॉन कौन देगा अमोनिया इलेक्ट्रॉन देगा, और NO2 भी इलेक्ट्रॉन देगा लेकिन NO2 में कौन इलेक्ट्रॉन देगा O देगा, इसीलिए इसे क्या बोलना है लिंकेज आइसोमर. लिंकेज आइसोमर द आइसोमर्स आर फॉर्म व्हेन द लिगैंड हैज टू डोनर एटम has two different donor atom and it coordinates to the metal by a different donor atom. यहाँ पे donor atom N है, यहाँ पे donor atom O है, and which donor atom we are having nitrite. Nitrite is what NO2 minus having a two donor atom shows the linkage isomer. तो ये हमारा linkage अलग है, मतलब इसका भी formula same है. और यहाँ पे linkage किसका हो रहा है CO NO2 का linkage हो रहा है, और यहाँ पे COONO का, तो इट इज कॉल्ड एज आइसोमर लिंकेज आइसोमर. ओके वी गो फॉर द नेक्स्ट. The next one is ionization isomer. Now what is ionization isomer? Ionization isomer means what? Involve exchange of ligands between coordination and ionization sphere. Now pe kya hoga? It involves what? Exchange of ligand between coordination and ionization sphere. मतलब यहाँ पे ligand exchange होंगे किसके बीच में? Coordination and ionization sphere. Example देखो, CO NH3 5 SO4 ये हमारा coordination sphere, और उसके बाहर लिखा BR ये हमारा आयोनाइजेशन स्पीयर, ये हमारा स्ट्रक्चर वन. और स्ट्रक्चर टू में अगर आप देखोगे CO NH3 5 BR ये हमारा रहा कोऑर्डिनेशन स्पीयर, और ये हमारा रहा आयोनाइजेशन स्पीयर. स्ट्रक्चर वन और टू में क्या डिफरेंस दिखाई दे रहा है?
स्ट्रक्चर वन में सल्फेट कहाँ पे आ रहा है? कोऑर्डिनेशन स्फीयर में। और यहाँ पे सल्फेट कहाँ पे आ रहा है? आयोनाइजेशन, ब्रैकेट वाला जो पार्ट है, ब्रैकेट वाला जो पार्ट रहेगा उसे क्या बोलोगे? कोऑर्डिनेशन स्फीयर। और ब्रैकेट के बाहर वाला जो पार्ट है उसे क्या बोलोगे? आयोनाइजेशन स्फीयर। ब्रैकेट के अंदर जो पार्ट है उसे बोलना है कोऑर्डिनेशन स्फीयर, ब्रैकेट के बाहर जो पार्ट है उसे क्या बोलोगे आप? आयोनाइजेशन स्फीयर। सिमिलरली ये हमारा होगा जाएगा कोऑर्डिनेशन स्फीयर, और ब्रैकेट के बाहर का पार्ट आ जाएगा आयोनाइजेशन स्फीयर। ओके, ब्रैकेट के इनसाइड पार्ट है आयोनाइजेशन स्फीयर, ब्रैकेट के बाहर का पार्ट है, इनसाइड वाला पार्ट कोऑर्डिनेशन, और ब्रैकेट के बाहर वाला पार्ट आयोनाइजेशन। यहाँ पे क्या हो रहा है? यहाँ पे जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर में है वो यहाँ कहाँ पे आ रहा है? आयोनाइजेशन स्फीयर में आ रहा है, और यहाँ पे जो आयोनाइजेशन स्फीयर में है वो कोऑर्डिनेशन स्फीयर में है, बाकी सब पार्ट सेम है। तो CO(NH3) 5 times, यहाँ पे CO(NH3) 5 times। सल्फेट इज इन द कोऑर्डिनेशन स्फीयर, सल्फेट इज इन द आयोनाइजेशन स्फीयर, ब्रोमाइड इज इन द आयोनाइजेशन स्फीयर, and bromide is in the coordination sphere. So what is ionization sphere here? The ionization isomer involves, ionization isomer involves exchange of ligand between coordination and ionization sphere. मतलब हमारे ligand जो है वो coordination और ionization sphere में exchange होगा। Sulfate Br, Br sulfate. Correct? So if you want, I just write down here. In compound one, compound one में क्या हो रहा है? In compound one, sulfate is bonded to cobalt in the coordination sphere. Sulfate इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा किसको? कोबाल्ट को। सल्फेट इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा कोबाल्ट को। तो सल्फेट इज बॉन्डेड टू कोबाल्ट इन द कोऑर्डिनेशन स्फीयर, व्हाइल Br- इज इन द आयोनाइजेशन स्फीयर। सिमिलरली वी राइट हियर इन कंपाउंड टू, इन कंपाउंड टू In compound two, anion Br- is in the coordination sphere. Br is in the coordination sphere, and sulfate is in the ionized sphere. So Br is in the coordination sphere, linked to the cobalt, while sulfate is in the ionization sphere. Right, next. These complexes in solution ionize to give different ion. These complexes in solution ionize to give you a different ion. The different ions मतलब कौन कौन से? तो different ions, example
CONH3SO4Br क्या प्रोड्यूस करेगा? CONH3SO4 प्लस एंड Br माइनस। देखो CONH3SO4 प्लस एंड Br माइनस प्रोड्यूस करेगा, और यहाँ पे CONH3BrSO4 प्रोड्यूस क्या करेगा? CONH3BR2+SO4 2-। तो यहाँ पे अलग अलग आयन, यहाँ पे आयन्स क्या मिल रहा है, मतलब ये सेम कंपाउंड अगर वाटर में डिजोल्व करोगे तो हमें क्या आयन्स मिलेंगे? यहाँ पे मिलेगा CONH3SO4+Br-, और यहाँ पे क्या मिलेगा? CONH3BR SO4 2। ये आयन्स मिलेंगे, मतलब when they dissolved in the water they give different ions, correct? Next one will go for coordination isomer. We go for coordination isomer. In coordination isomer, it shows the interchange of ligands, interchange of the ligand between cationic and anionic sphere. It shows the interchange of ligands between the cationic and anionic sphere of the different metal ion. For example, CO cobalt NH3 6. Okay, this is cationic CrCN6, anionic, this is structure 1. CONH3 6, CrCN6. In this first part is cation, second part is anion. Then here we'll have CrNH3 6. Cationic cobalt CN6 structure 2. यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, ये पूरा ये कंप्लीट एक स्ट्रक्चर है, कंप्लीट एक स्ट्रक्चर है। इसमें से ये कैटायनिक पार्ट है और ये एनायनिक पार्ट है, ये कंप्लीट एक स्ट्रक्चर है। इसमें से ये पार्ट हमारा कौन सा रहेगा? कैटायनिक, और ये पार्ट हमारा कौन सा रहेगा? एनायनिक पार्ट रहेगा। और यहाँ पे क्या हो रहा है, कोऑर्डिनेशन आइसोमर शोज इंटरचेंज ऑफ द लिगैंड बिटवीन कैटायनिक एंड एनायनिक स्फीयर। इंटरचेंज ऑफ द लिगैंड बिटवीन कैटायनिक एंड आयोनिक स्पीयर। देखो मतलब क्या हो रहा है, यहाँ पे कोबाल्ट अमोनिया है और क्रोमियम साइनाइड है, कोबाल्ट अमोनिया है क्रोमियम साइनाइड है, तो साइनाइड यहाँ पे चला जाएगा, सॉरी क्रोमियम यहाँ पे चला जाएगा, क्रोमियम किसका चला जाएगा? अमोनिया के साथ। तो या अमोनिया आएगा क्रोमियम के साथ और साइनाइड चला जाएगा कोबाल्ट के साथ। देखो साइनाइड चला जाएगा कोबाल्ट के साथ, साइनाइड कोबाल्ट के साथ, और अमोनिया आएगा क्रोमियम के साथ। तो ये लिगैंड एक्सचेंज हो रहा है बिटवीन, कहाँ पे लिगैंड इज गेटिंग एक्सचेंज बिटवीन कैटायनिक एंड एनायनिक स्फीयर ऑफ डिफरेंट मेटल आयन, करेक्ट? अगेन एक बार वापस देखो, यहाँ पे कोबाल्ट अमोनिया 6, क्रोमियम साइनाइड 6, यहाँ पे क्या हो रहा है, साइनाइड जा रहा है कोबाल्ट के साथ, देखो साइनाइड जा रहा है कोबाल्ट के साथ, और अमोनिया जा रहा है क्रोमियम के साथ, अमोनिया जा रहा है क्रोमियम के साथ।
यहाँ पे क्या हो रहा है, इंटरचेंज हो रहा है, इंटरचेंज ऑफ द लिगैंड बिटवीन द कैटायोनिक एंड एनायोनिक कॉम्प्लेक्स, करेक्ट। देखो इन आइसोमर वन कोबाल्ट इज लिंक टू अमाइन लिगैंड, अमाइन NH3 इज कॉल्ड एज द अमाइन, AMMINE, एक्चुअली अमोनिया का स्पेलिंग अमाइन, अमाइन लिगैंड, एंड क्रोमियम इज लिंक टू साइनाइड लिगैंड, कोबाल्ट इज लिंक टू अमोनिया लिगैंड एंड क्रोमियम इज लिंक टू साइनाइड लिगैंड, एंड हियर क्रोमियम इज लिंक टू अमोनिया, क्रोमियम लिंक टू अमोनिया and cobalt link to cyanide and cobalt link is to cyanide, correct। ye dono hamare kaun se isomers hue, coordination isomer, these two are called as a coordination isomer, okay। last next type, solvate isomer, solvate isomer, or they are also called as hydrate isomer, solvate isomer, or they are called as hydrate isomer when water is solvent, correct। Yes, solvate isomer का मतलब solvate मतलब solvent, solvate isomer मतलब solvent, और अगर हमारा solvent water रहेगा, hydrate रहेगा, water रहेगा, तो उसे क्या बोलोगे, hydrate isomer, solvate मतलब solvent, और अगर हमारा solvent मतलब जिसमें कोई dissolve करते हो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, solvent, जिसमें कुछ भी डिजोल्व हो जाएगा उसे हम लोग बोले सॉल्वेंट। फॉर एग्जांपल सॉल्ट एंड शुगर डिजोल्व्ड इन वाटर, सॉल्ट एंड शुगर डिजोल्व्ड इन वाटर, सो वाटर इज कॉल्ड एज अ सॉल्वेंट, करेक्ट, सॉल्वेंट, एंड इफ द सॉल्वेंट इज वाटर इट इज कॉल्ड एज अ हाइड्रेट आइसोमर, इट इज कॉल्ड एज अ हाइड्रेट आइसोमर। वी टेक द एग्जांपल, Cr H2O 6 Cl3 1 Cr H2O 5 Cl Cl2H2 structure 2 in compound 1 the solvent is solvent water, the solvent water is directly bonded to chromium, the water directly bonded to chromium in compound 1, solvent water, our water solvent directly bonded to chromium, in compound 2 water, देखो यहाँ पे water bonded to chromium, but यहाँ पे water free भी है, water bonded to chromium but one molecule of the water is free, so in compound 2 water appears
as the free solvent. Water appear as a free solvent molecule, and therefore structure 1 and 2 represent solvate. Solvate means hydrate isomer. See here, in compound one, water is directly bonded to chromium. Water is directly bonded to chromium, correct? To chromium. In compound two, water is bonded to chromium, but water free Ba. So in compound two, water appear as a free solvent molecule, and therefore structure 1 and 2 represent which one? Solvate, and solvent is water, therefore it is called as a hydrate isomer. Structure 1 and 2 are represented as a solvent. Solvent is a water, so it is called as a hydrate isomer. Correct? It is called as a hydrate isomer. तो चार टाइप के आइसोमर हम लोगों ने देखे. नेक्स्ट टाइप, नेक्स्ट हेडिंग, स्टेबिलिटी ऑफ ऑर्डिनेशन कंपाउंड. स्टेबिलिटी ऑफ द कोऑर्डिनेशन कंपाउंड stability of the coordination compound. The stability of coordination compound explain by knowing the value of stability constant. Stability of coordination compound can be explained by knowing the value of what? Stability constant. मतलब अगर हमारा स्टेबिलिटी कांस्टेंट हायर रहेगा, और स्टेबिलिटी कांस्टेंट क्या डिसाइड करता है? स्टेबिलिटी इज गवर्न बाय द मेटल लिगैंड इंटरैक्शन. स्टेबिलिटी इज गवर्न बाय व्हाट? मेटल लिगैंड. मतलब अगर हमारा मेटल है और ये हमारा लिगैंड्स है, उनके बीच में कितना स्ट्रांग इंटरैक्शन है. मेटल लिगैंड इंटरैक्शन मतलब मेटल और लिगैंड के बीच में कितना इंटरैक्शन स्ट्रांग है. मेटल और लिगैंड के बीच में जितना इंटरैक्शन स्ट्रॉन्ग रहेगा, उतना हमारा कॉम्प्लेक्स क्या रहेगा? स्टेबल रहेगा. सो स्ट्रॉन्गर इज द इंटरैक्शन. मतलब मेटल और लिगैंड के बीच में क्या हो रहा है? स्ट्रॉन्गर द इंटरैक्शन. ग्रेटर इज द स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्स. करेक्ट. देखो यहाँ पर एक बार, stability of the coordination compound can be explained by knowing what? Stability constant. मतलब एक constant है, stability constant. Constant can be called as K. The stability of coordination compound can be explained by knowing the value of what? Stability constant K. The stability is governed. The stability किसके ऊपर depend करेगा? Metal ligand interaction के ऊपर depend करेगा. Metal और लिगैंड के इंटरैक्शन के ऊपर डिपेंड करेगा. और अगर मेटल और लिगैंड में स्ट्रॉन्ग इंटरैक्शन रहेगा, ग्रेटर इज द स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्स. ओके, नाउ व्हिच फैक्टर्स गवर्न द स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्स. मतलब कौन से फैक्टर्स है जो हमारे कॉम्प्लेक्स का स्टेबिलिटी इंक्रीज करेंगे? द फर्स्ट फैक्टर इज व्हाट? द फर्स्ट फैक्टर इज चार्ज to size ratio of metal ion. तो हमारा जो metal ion रहेगा, उसका charge और उसके size का ratio. Charge to size ratio. मतलब अगर हमारे metal ion है, metal ion
एम एन प्लस ए मेटल आयन का साइज और उसका मेटल आयन का चार्ज और उसके साइज, इनका रेशियो। अगर ये रेशियो अगर हायर रहेगा, ये रेशियो अगर हायर रहेगा द स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्स इज हायर। सो हायर द चार्ज टू साइज रेशियो ऑफ मेटल आयन, हायर द रेशियो ग्रेटर इज द स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्स। और कौन सा रेशियो? चार्ज टू साइज रेशियो ऑफ मेटल आयन, चार्ज टू साइज रेशियो ऑफ द मेटल आयन अगर हायर रहेगा तो हमारा कॉम्प्लेक्स ज्यादा स्टेबल रहेगा, करेक्ट। बस एक बार देखो, अगर हमारा मेटल आयन है, हमारे मेटल आयन का अगर चार्ज टू साइज रेशियो, चार्ज ये मेटल आयन है, ये मेटल आयन का चार्ज और उसका साइज का रेशियो अगर हायर आएगा तो हमारा कॉम्प्लेक्स कैसा बनेगा? स्टेबल बनेगा। कॉम्प्लेक्स कैसे बनेगा? स्टेबल बनेगा। For the divalent metal ion, the stability trend is follow. मतलब अगर हमारे पास divalent ions है, copper 2+, Ni2+, cobalt 2+, Fe2+, Mn2+, and cadmium 2+, out of that who is more stable? Copper is more stable. मतलब copper is more stable. मतलब इससे क्या रहेगा? Higher charge. Higher charge to size ratio, मतलब higher copper के लिए क्या रहेगा? Higher charge to size ratio रहेगा। और cadmium के लिए क्या रहेगा? Cadmium के लिए क्या रहेगा? Lower charge to size ratio, lower charge to size ratio रहेगा, less stable रहेगा। मतलब all are positive ion, copper 2+, Ni2+, copper 2+, लेकिन copper के लिए क्या रहेगा? Higher charge to size ratio रहेगा और इसीलिए copper is more stable। और cadmium के लिए क्या रहेगा? Lower charge to size ratio रहेगा, तो cadmium भी less stable। ओके, बाद में सेकंड फैक्टर कौन सा है जो हमारा स्टेबिलिटी डिसाइड करेगा? नेचर ऑफ द लिगैंड। द स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्स इज रिलेटेड टू व्हाट? हाउ इजीली द लिगैंड कैन डोनेट्स इट्स लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन टू द सेंट्रल मेटल आयन। मतलब कितने इजीली लिगैंड अपना इलेक्ट्रॉन सेंट्रल मेटल आयन को डोनेट कर रहा है। कितने इजीली लिगैंड अपना इलेक्ट्रॉन सेंट्रल मेटल आयन को डोनेट कर रहा है। और डोनेटिंग द इलेक्ट्रॉन टू सेंट्रल मेटल आयन इज कॉल्ड एज व्हाट? बेसिसिटी ऑफ द लिगैंड। मतलब हमारा लिगैंड देखो, नॉर्मली इनमें क्या होता है, लिगैंड डोनेट्स इलेक्ट्रॉन टू मेटल आयन। लिगैंड डोनेट इलेक्ट्रॉन टू मेटल आयन। और अगर ये लिगैंड इलेक्ट्रॉन डोनेट कैसे करेगा? इजीली करेगा। अगर लिगैंड इलेक्ट्रॉन डोनेट इजीली करेगा देन लिगैंड दोज आर स्ट्रॉन्गर बेस। मतलब इजीली डोनेट करेगा मतलब मोर बेसिसिटी। इजीली इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा मतलब मोर बेसिसिटी ऑफ द लिगैंड और स्ट्रॉन्गर द बेसिक ट्रेंड, स्ट्रॉन्गर बेसिस टेन, स्ट्रॉन्गर बेस अगर रहेगा, स्ट्रॉन्गर बेसेस टेंड टू फॉर्म द स्टेबल कॉम्प्लेक्स। जितना हमारा लिगैंड स्ट्रॉन्ग डोनर रहेगा, स्ट्रॉन्ग डोनर रहेगा मतलब क्या रहेगा? स्ट्रॉन्ग बेस रहेगा, उतना हमारा कॉम्प्लेक्स कैसे आएगा? मोर stable the complex, more stable the complex, correct। यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, कि अगर हमारा ligand donate electron कर रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? strong donor।
अगर इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाले स्पीसीज को क्या बोलोगे आप, स्ट्रॉन्ग बेस। और अगर हमारा लिगैंड स्ट्रॉन्ग बेस है मतलब मोर स्टेबल इज द कॉम्प्लेक्स। मतलब अगर हमारा लिगैंड इलेक्ट्रॉन अगर इजीली डोनेट करेगा, अगर हमारा लिगैंड इलेक्ट्रॉन इजीली डोनेट करेगा सेंट्रल मेटल आयन को, तो हमारा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड क्या रहेगा, स्टेबल रहेगा। हमारा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड क्या रहेगा, स्टेबल रहेगा, करेक्ट। तो वी हैव सीन हियर क्या कंसेप्ट था हमारा, स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्स आयन, स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्सेस एंड फैक्टर डिसाइडिंग द स्टेबिलिटी। दो फैक्टर्स हमारे पास है, एक पहला फैक्टर क्या देखा था कि चार्ज टू साइज रेशियो ऑफ द मेटल आयन, चार्ज टू साइज रेशियो ऑफ द मेटल आयन, और दूसरा फैक्टर क्या था, नेचर ऑफ द लिगैंड। ओके, विल स्टॉप इट ओवर हियर, थैंक यू।